जैसा कि आप लोग को पता है कि मेरा सिलेक्शन पोस्ट फेज 13 में हिंदी टाइपिस्ट की पोस्ट में क्वालिफाई हुआ था, तो उसकी टाइपिंग की प्रैक्टिस करने के लिए मैंने आज अपना खुद का एक कीबोर्ड मंगवा लिया हूँ। डेल का KB216 कीबोर्ड। ये पड़ा है मेरे को 529 रुपीज का था। अगर मैंने इसको कैश ऑन डिलीवरी में मंगाया तो इसलिए मुझे ये 543 रुपीज का पड़ा है। इस कीबोर्ड को मंगाने का मेरा सबसे बड़ा रीजन था कि मुझे सुनने को मिला है कि जितने भी SSC के टाइपिंग टेस्ट होते हैं उसमें यही कीबोर्ड इस्तेमाल होता है, तो अगर मैं इसका इस्तेमाल करूंगा तो ऑब्वियसली मेरी प्रैक्टिस बनी रहेगी। एग्जाम सेंटर में जाकर मुझे थोड़ा कंफर्टेबल फील होगा। देखो इस प्रकार का कीबोर्ड है। अगर आप लोग भी मंगवाना चाहते हो तो यहाँ आप लोग को एक लिंक शो कर रहा होगा, तो आप उससे मंगवा सकते हो। कमिंग सिलेक्शन पोस्ट की इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ध्यान से कर देना।